कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस वीडियो को सेव कर लो, क्योंकि एडिटर से ये तुम्हारे साथ कभी शेयर नहीं करे। हाँ जी मित्रों, शुरू करते बिना किसी बकचोदी के। देखो, अगर तुम कंटेंट बनाते हो सोशल मीडिया के, वीडियो में साउंड इफेक्ट लाने का तड़का बहुत ज़्यादा जरूरी है, और ये अकेली वेबसाइट तुम्हें देती है 30,000 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स फ्री में। पर शर्त यह है कि अगर तुम सोशल मीडिया के लिए कंटेंट बनाओ तभी ये यूज़ करना। कमर्शियल वीडियो बनाने वालों के लिए नया कंटेंट आएगा तो गूगल पे सिंपली सर्च करना है बीवीसी साउंड इफेक्ट, इस पर क्लिक कर लो। अब तुम्हें हर तरीके के साउंड इफेक्ट्स कैटेगरीज में मिल जाएंगे, जिन्हें तुम अलग अलग सुनो और डाउनलोड करो बिना साइन अप करे। टेक केयर, बाय बाय।